ये जी वेदर कंडीशन अभी भी स्टिल रेनिंग इज स्टार्ट एंड स्टिल वाटर इज accumulated डाउन साइड. You can see in the streets, yeah, people are just taking baths. Sehol bhai, you are enjoying weather? जो कि नीचे भी डाउन साइड आप देख लें पानी पानी है रोड तक, और आगे भी फ्लड कंडीशन जो ऑलरेडी अलार्मिंग सिचुएशंस बनी हुई हैं सैलाब की. अल्लाह पाक हम सब पे रहम करे, लेकिन बारिश थमने का नाम नहीं ले रही, बारिश जो है स्टॉप नहीं हो रही. अल्लाह पाक हम सब पे रहम करे, अल्लाह ताला हम सब के गुनाह माफ़ करे. आमीन आमीन सुम्मा आमीन.